अभी हमारा ट्रिप का है डे 3 और अभी हम लोग जा रहे हैं ट्रैकिंग करने के लिए। हम लोग अभी हैं तोश में और आप हमारे पीछे का नज़ारा देख सकते हैं, कितना सुंदर है, कितना मज़ा आ रहा है। और मेरे दोस्त पीछे हैं, बाकी के आधे लोग आगे निकल चुके हैं, बाकी के लोग पीछे हैं। तो हम दिखाएंगे कि कितने मज़ेदार हमारा ट्रिप हो रहा है, कितना मज़ेदार ट्रिप होने वाला है।